मेरी पसंदीदा कविता की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी की सशक्त कवित्री सोनाली बोस की कविताएं। सोनाली बोस अपनी कविताओं में शीर्षक आमतौर पर नहीं देती। मैं उनकी कविताओं को एक शीर्षक देने का विनम्र प्रयास कर रहा हूं ताकि आप उनकी कविता सुने तो आपको पता रहे कि आप कौन सी कविता सुन रहे हैं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है बस यही तो मांगा। ईश्वर से दोनों हाथ उठा, बस इतना ही तो मांगा। ईश्वर से दोनों हाथ उठा, बस इतना ही तो मांगा कि सलामत रहे वो जिससे जुड़ी है सलामती मेरी। जब तक साथ रहा इससे ज्यादा कुछ न चाहा, लेकिन वो इश्क ही कैसा जहां विछोह नहीं। दूरियों में भी निपट स्वार्थी बन, तब भी प्रेम में बिछड़कर हमने प्रेम की तस्बीह पढ़ते पढ़ते बस यही तो मांगा। ईश्वर से दोनों हाथ उठा, बस इतना ही तो मांगा कि सलामत रहे वो जिसकी जुड़ी है सलामती मेरी। जब तक साथ रहा इससे ज्यादा कुछ न चाहा, लेकिन वो इश्क ही कैसा जहां बिछोह नहीं। दूरियों में भी निपट स्वार्थी बन, तब भी प्रेम में बिछड़कर हमने प्रेम की तस्बीह पढ़ते पढ़ते बस यही तो मांगा कि नजदीकियां बनी रहे। बस यही तो मांगा कि नजदीकियां बनी रहे, मुलाकातों का सिलसिला थमे नहीं। जबकि हम ईश्वर से कुछ भी मांग सकते थे ना। बस यही तो मांगा, बस यही तो मांगा कि नजदीकियां बनी रहें, मुलाकातों का सिलसिला थमे नहीं। जबकि हम ईश्वर से कुछ भी मांग सकते थे ना, फिर भी अपने दुखों को सहन करते हुए भी हमारे मिलन की कामना में कोई कमी ना आई। बस यही तो मांगा कि नजदीकियां बनी रहे, मुलाकातों का सिलसिला थमे नहीं। जबकि हम ईश्वर से कुछ भी मांग सकते थे ना, फिर भी अपने दुखों को सहन करते हुए भी हमारे मिलन की कामना में कोई कमी ना आई। प्यार मेरे, हम अगर चाहते तो मांग सकते थे अपने दुखों के बदले कुछ भी। प्यार मेरे, हम अगर चाहते तो मांग सकते थे अपने दुखों के बदले कुछ भी, लेकिन हमने चाहा बस एक ऐसा जरिया, जो किसी पुल सा हम दोनों के बीच जुड़ा रहे, ताकि एक नाजुक सा राबता कायम रहे। मन चाहा बहाने सा, बस इतना ही तो मांगा कि नजदीकियां बनी रहें, मुलाकातों का सिलसिला थमे नहीं। जबकि हम ईश्वर से कुछ भी मांग सकते थे ना, फिर भी हमने अपने दुखों को सहन करते हुए भी हमारे मिलन की कामना में कोई कमी नहीं आई। प्यार मेरे, हम अगर चाहते तो मांग सकते थे अपने दुखों के बदले कुछ भी, लेकिन हमने चाहा बस एक जरिया, जो किसी पुल सा हम दोनों के बीच जुड़ा रहे, ताकि एक नाजुक सा राबता कायम रहे। मन चाहे बहाने सा। और अब सुनिए सोनाली बोस की एक और कविता का शीर्षक है दिन गुजरते नहीं बस बीतते हैं। दिन गुजरते नहीं बस बीतते हैं, उनका यूं ही बीत जाना ऐसा लगता है
जैसे गले में कोई फांस ठहरी है और रुलाई हलक में दबी रह गई है, निकलने को आतुर। दिन गुजरते नहीं बस बीतते हैं, उनका यूं ही बीत जाना ऐसा लगता है जैसे गले में कोई फांस ठहरी है और रुलाई हलक में ही दबी रह गई है, निकलने को आतुर। कोई सुन न ले इस डर से वो बेचारी वहीं खुदकुशी कर लेती है। लेकिन कोई सुन न ले इस डर से वो बेचारी वहीं खुदकुशी कर लेती है। ठीक उसी तरह जिंदगी भी एक दिन ठहर सहम कर रुक जाती है, बेबस और निष्प्राण सी। धड़कन का चलना तो बदस्तूर जारी रहता है, बस नब्ज जरा थम जाती है। दिन का यूं जाया होना, बेकार खर्च होना, जैसे कोई शगल हो गया है और खुद को भूल जाना आदत। दिल का यूं जाया होना, बेकार खर्च होना, जैसे कोई शगल हो गया है और खुद को भूल जाना आदत। फिर महसूस होता है कि महज सांस लेना तो जिंदगी नहीं, जिंदगी को जिंदा रहना है, दिल को धड़कना भी होगा। लेकिन इनके वजूद को बनाए रखने को जरूरी खुराक मिलेगी कहां? दिल को भी धड़कना होगा। जिंदगी को जिंदा रहना है, दिल को भी धड़कना होगा, लेकिन इनके वजूद को बनाए रखने के लिए जरूरी खुराक मिलेगी कहां? दिल तो वीरान है और नजरों में कैद है बियावान। दिल तो वीरान है और नजरों में कैद है बियावान। फिर अचानक कहीं कोई धुन करवट लेती है, फिर अचानक कहीं कोई धुन करवट लेती है, निगाहों की पथरीली जमीन पर छन्न से बरसती है प्यार की मेह। फिर अचानक कहीं कोई धुन करवट लेती है, निगाहों की पथरीली जमीन पर छन्न से बरसती है प्यार की मेह। दिल की वादी एक बार फिर हरियाती है, भीगती है, सींचती है। दिल के बंजर में उगाते हैं न जाने कितने ही गुलमोहर। दिल के बंजर में उगाते हैं न जाने कितने ही गुलमोहर, और जिंदगी का कैनवस भर जाता है प्यार के लाल नारंगी रंगों से। फिर अचानक कहीं कोई धुन करवट लेती है, निगाहों की पथरीली जमीन पर छन्न से बरसती है प्यार की मेह। दिल की वादी एक बार फिर हरियाती है, भीगती है, सींचती है। दिल के बंजर में उगाते हैं न जाने कितने ही गुलमोहर, और जिंदगी का कैनवस भर जाता है प्यार के लाल रंग से। जिंदगी को जिंदा रहना होगा, दिल को धड़कना भी होगा, लेकिन इनके वजूद को बनाए रखने के लिए जरूरी खुराक मिलेगी कहां? दिल तो वीरान है और नजरों में कैद है बियावान, और नजरों में कैद है बियावान। दिन गुजरते नहीं बस बीतते हैं। और अब सुनिए सोनाली बोस की एक और छोटी सी कविता। कविता का शीर्षक है बिस्तर की सिलवट से परे। देह के उतार चढ़ाव से परे, उन घुमावदार रास्तों को सहलाते तोलते, कभी मेरे मन की गिरोह को सुलझाना चाहा तुमने?
देह के उतार चढ़ाव से परे उन घुमावदार रास्तों को सहलाते तौलते कभी मेरे मन की गिरोह को सुलझाना चाहा तुमने? कभी जाना इस लहू में खौलते लावे का विस्तार? कभी जाना इस लहू में खौलते लावे का विस्तार? अगर नहीं तो भरते क्यों हो अपने झूठे पौरुष का दंभ? अगर नहीं तो भरते क्यों हो अपने झूठे पौरुष का दंभ? और सिर्फ रसोई के मसालों और बिस्तर की सिलवटों से परे कब जानोगे एक स्त्री का दर्द? कब बूझोगे उस प्रकृति का रहस्य? कब पूछोगे देह के उतार चढ़ाव से परे उन घुमावदार रास्तों को सहलाते तौलते कभी मेरे मन की गिरोहों को सुलझाना चाहा तुमने? कभी जाना इस लहू में खौलते लावे का विस्तार? अगर नहीं तो भरते क्यों हो अपने झूठे पौरुष का दम? और सिर्फ रसोई के मसालों और बिस्तर की सिलवटों से परे कब जानोगे एक स्त्री का दर्द? कब पूछोगे उस प्रकृति के रहस्य को? और अब सुनिए सोनाली बोस की एक और छोटी सी कविता। कविता का शीर्षक है मैं फिर खड़ी हूं उसी फ्रेम में। तुम्हारी यायावर-सी तबीयत, तुम कभी यहां कभी वहां। तुम्हारी यायावर-सी तबीयत, तुम कभी यहां कभी वहां। मैं तुम्हारे वायदों की उम्मीद थामे वक्त के फ्रेम में जड़ी तकती हूं तुम्हारी राह। तुम्हारी यायावर-सी तबीयत, तुम कभी यहां कभी वहां। मैं तुम्हारे वायदों की उम्मीद थामे वक्त के फ्रेम में जड़ी तकती हूं तुम्हारी राह। जानती हूं जो निकल गई इस फ्रेम से कभी तो पा ना सकूंगी फिर तुम्हें। वक्त जो बीत जाएगा लौटकर वो नहीं आएगा। तुम्हारी यायावर-सी तबीयत, तुम कभी यहां कभी वहां। तुम कभी यहां कभी वहां। मैं तुम्हारे वायदों की उम्मीद थामे वक्त के फ्रेम में जड़ी तकती हूं तुम्हारी राह। जानती हूं जो निकल गई इस फ्रेम से कभी तो पा न पाऊंगी फिर तुम्हें। वक्त जो बीत जाएगा लौटकर नहीं आएगा कभी। इसीलिए आज नकेल कस ली है इस दौड़ते वक्त की मैंने। इसीलिए आज नकेल कस ली है इस दौड़ते वक्त की मैंने। जकड़कर जिंदगी की रफ्तार मैं फिर खड़ी हूं उसी फ्रेम में जिसके गिर्द घेरा है तुम्हारे विश्वास और हमारे प्यार का। इसीलिए आज नकेल कस ली है इस दौड़ते वक्त की मैंने। जकड़कर जिंदगी की रफ्तार में फिर खड़ी हूं उसी फ्रेम में जिसके गिर्द घेरा है तुम्हारे विश्वास और हमारे प्यार का। जानती हूं जो निकल गई इस फ्रेम से कभी तो पा ना सकूंगी फिर तुम्हें। वक्त जो बीत जाएगा लौट नहीं वो आएगा कभी। तुम्हारी यायावर-सी तबीयत, तुम कभी यहां कभी वहां।
मैं तुम्हारे वायदों की उम्मीद थामे वक्त के फ्रेम में जड़ी तकती रहती हूं तुम्हारी राह। और अब सुनिए सोनाली बोस की एक और कविता। कविता का शीर्षक है कभी गौर करना। कभी गौर करना किसी से बेहद नजदीकी भी दूरी बढ़ा देती है। कभी गौर करना, कभी गौर करना किसी से बेहद नजदीकी भी दूरी बढ़ा देती है। बहुत करीब होने से कई बार सब धुंधला नजर आता है। कभी गौर करना, कभी गौर करना किसी से बेहद नजदीकी भी दूरी बढ़ा देती है। बहुत करीब होने से कई बार सब धुंधला नजर आता है। तब न फिक्र दिखती है न प्यार, तब न फिक्र दिखती है न प्यार, जिस साथ को खोने के डर से खुदा से भी जब तब ठन जाती थी। दिल में उठते सवालों के तूफानों को काबू कर महबूब से उसकी कैफियत पाने की जिद में खुद को भी खो दिया जाता था। और जवाब की इंतजारी रातों की नींद उड़ा देती थी। ठीक उन्हीं के जवाबों से दिल बेजार हो जाता है। मोहब्बत से पूछी गई बातें आजादी पर लगाए गए पहरे जैसी महसूस होती है और साथ रहने की चाह वजूद पर नजरबंदी। कभी गौर करना, कभी गौर करना कि जिस साथ को खोने के डर से खुदा से भी जब तक ठन जाती थी। दिल में उठते सवालों के तूफानों को काबू कर महबूब से उनकी कैफियत पाने की जिद में खुद को भी खो दिया जाता था। और जवाब की इंतजारी रातों की नींद उड़ा देती थी। ठीक उन्हीं के जवाबों से दिल बेजार हो जाता था। मोहब्बत से पूछी गई बातें आजादी पर लगाए गए पहरे जैसी महसूस होती थी और साथ रहने की चाह वजूद पर नजरबंदी। कभी गौर करना। लेकिन कितनी हैरानी की बात है कि जैसे ही रास्ते जुदा होते हैं, लेकिन कितनी हैरानी की बात है कि जैसे ही रास्ते जुदा होते हैं तब दूर होते होते वही चीजें बदलने लगती हैं और वही सब जिससे कभी कोफ्त होती थी एक बार फिर लुभाने लगती हैं। मगर तब भी एक पीठ मुड़ चुकी होती है। लेकिन कितनी हैरानी की बात है कि जैसे ही रास्ते जुदा होते हैं तब दूर होते होते वही चीजें बदलने लगती हैं और वही सब जिससे कभी कोफ्त होती थी एक बार फिर लुभाने लगती है। मगर तब भी एक पीठ मुड़ चुकी होती है और देर, बहुत देर हो जाती है। कभी गौर करना किसी से बेहद नजदीकी भी दूरी बढ़ा देती है। बहुत करीब होने से कई बार सब कुछ धुंधला नजर आता है। मोहब्बत से पूछी गई बातें आजादी पर लगाए गए पहरे जैसी महसूस होती है और साथ रहने की चाह वजूद पर नजरबंदी। दूर होते वही चीजें बदलने लगती हैं। फिर वही सब जिससे बड़ी कोफ्त होती थी एक बार फिर लुभाने लगती हैं। तब तक एक पीठ मुड़ चुकी होती है और देर, बहुत देर हो जाती है। देर, बहुत देर हो जाती है।